गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल MR ब्लॉग्स। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि हम ट्राई आउट करने वाले हैं कि एग्जॉस्ट लीक को हम किस तरह से डायग्नोस करेंगे और फिर उसको सॉल्यूशन किस तरह से निकालेंगे। तो बहुत ही सिंपल चीज़ है, आपको बस एक बॉटल चाहिए जिसमें मैंने सोप और पानी मिक्स किया है एंड दो मिक्सर लिया है। अब ये मिक्सर एक्चुअली इसका जो ओरिजिनल रैपर है ये एक्चुअली मैं घर पे छोड़ के आ गया हूँ। तो ये जो मिक्सर है आपको किसी भी हार्डवेयर में मिल जाएगा। उसको बस आपको ये बोलना है कि मुझे एपॉक्सी चाहिए जो हीट रेजिस्टेंट होगा। तो एक्चुअली हमें एग्जॉस्ट लीक को ठीक क्यों करवाना है? सबसे पहली बात, एनवायरनमेंट का नुकसान होता है अगर एग्जॉस्ट लीक हम ठीक से ना करवाएं। इतने अच्छे एनवायरनमेंट को हम इजीली खोना नहीं चाहते। ये हमारा फर्स्ट रीज़न है। सेकंड रीज़न ये है कि गाड़ी का जो इंजन है वो उसके वजह से ख़राब हो सकता है। थर्ड रीज़न है कि पेट्रोल का या फिर जो हम लोग कह सकते हैं कि माइलेज हमें काफ़ी कम मिलेगा, पिकअप में भी इशू होगा और हम नहीं चाहते कि हमारी इतनी अच्छी गाड़ी है वो जब एक छोटे से लीक की वजह से इतना सब प्रॉब्लम क्रिएट हो। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। तो पहले आपको मैं बताऊँगा स्टेप 1 अपना रहने वाला है कि एग्जॉस्ट लीक को हम किस तरह से डिटेक्ट करेंगे। स्टेप 2 एग्जॉस्ट लीक को हम किस तरह से उसको रोकेंगे और स्टेप 3 रहेगा वो पूरा फिनिशिंग। तो मिलते हैं आपको थोड़ी देर में, पूरा रेडी करते हैं। ऑल राइट गाइस, तो ये वाला पार्ट एक्चुअली मैं डालना भूल गया था, मतलब शूट करना भूल गया था। तो ये वाले पार्ट में मैं आपको ये बताने वाला था कि आपका गाड़ी में एग्जॉस्ट लीक है या नहीं, या आप कैसे पता लगाओगे। सबसे पहला चीज़ है कि आपका गाड़ी का जो पिकअप है उसमें हल्का सा फ़र्क पड़ेगा, मतलब आपका पिकअप जो है वो कम हो जाएगा। सेकंड थिंग, आपके गाड़ी का जो RPM है, मतलब आइडलिंग पे जितना फास्ट उसका रेवोल्यूशन होना चाहिए, वो जो है उसका रेंज जो है वो बढ़ जाएगा, या फिर वो कांस्टेंट ही रहेगा। कभी कभी वो ज़्यादा लगेगा, कभी कभी वो कम लगेगा। और ये दो चीज़ पे अगर आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आपके गाड़ी का एग्जॉस्ट लीक है या नहीं, तो तीसरे चीज़ में आप ज़रूर अंदाज़ा या फिर पता लगा सकते हो कि आपके गाड़ी का एग्जॉस्ट जो है वो लीक कर रहा है। जो थर्ड थिंग है वो है ऑब्वियसली आपके गाड़ी का साउंड। जो गाड़ी का साउंड है वो आपका हमेशा फटा हुआ आएगा। अगर फटा हुआ आ रहा है तो आपको पता लग जाएगा कि आपका जो गाड़ी का एग्जॉस्ट है वो कहीं ना कहीं तो लीक है। अब वो लीक कैसे पता लगाया जाए ये मैंने आगे वाले पार्ट में दे दिया है, या फिर आगे वाले पार्ट में आप देखोगे तो वो आगे वाला पार्ट आप एंजॉय करना। थैंक यू गाइस। सो ये स्टेप फर्स्ट विल बी, पहले हम लोग को डिटेक्ट करना है कि हमारा एग्जॉस्ट लीक एक्चुअली है कहाँ से। तो उसके लिए आपको अपना गाड़ी ऑन करना पड़ेगा। एक सोप बॉटल लेना पड़ेगा जिसके ऊपर मैंने एक होल करके रखा है, और इसको बस आपको पिंच करना पड़ेगा कि एग्जैक्टली हमें, आप देख सकते हो ये जो एग्जॉस्ट लीक है, ये जो सामने वाला पार्ट है यहाँ से ये एग्जॉस्ट लीक हो रहा है और इसको मैं फील कर सकता हूँ। तो ये गाड़ी ज़्यादा या फिर ये एग्जॉस्ट ज़्यादा गर्म होने से पहले हम इसको बंद कर देंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते कि एग्जॉस्ट लीक फाइंड आउट होने के बाद डायरेक्टली अगर हम अपना हाथ वहाँ पे रखेंगे तो चांसेस है कि हमारा जो हाथ है वो जल जाएगा। तो फ़िलहाल इस एग्जॉस्ट को अभी पूरा ठंडा होने देते। तब तक हम लोग जो हार्डनर है, जो मिक्सर है, दोनों भी उस सीलेंट को या फिर उस एपॉक्सी को हम लोग तब तक मिक्स करेंगे। तो उसका प्रोसेस ज़्यादा कुछ नहीं है, आपका होल का साइज़ जितना रहेगा उस हिसाब से 50-50% दोनों भी आपको हिस्सा मिक्स करना है, और फिर पूरा एग्जॉस्ट ठंडा होने के बाद आपको उसको वहाँ पे अप्लाई करना है। तो वो सीलेंट मैं आपको मिलता हूँ, ठीक है। तो जब तक ये एग्जॉस्ट हमारा ठंडा हो रहा है तब तक हम लोग क्या करने वाले, ये जो मिक्सिंग है इसको मैं मिक्स करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपके पास एक कटर जैसा कोई चीज़ होगा, तो ध्यान से हम इसका एक छोटा सा पोर्शन इसका कट कर लेंगे, ज़्यादा भी नहीं, क्योंकि मेरा जो एग्जॉस्ट का जो लीक है वो ज़्यादा भी नहीं है। तो इसको मैं कट करके अपने हाथ पे बस प्लेस करके ले रहा हूँ। बेटर है अगर आपके पास कोई प्लेस होगा, मतलब या फिर आपके पास कोई एक चीज़ होगा जिसके ऊपर आप मिक्स कर सकते हो तो आप मिक्स कर सकते हो। फिलहाल मेरे पास ऐसा कोई चीज़ है नहीं, तो मैं इसको हाथ के ऊपर मिक्स कर रहा हूँ। सेम इसका भी मैं थोड़ा सा ही अमाउंट उसमें ले लूँगा। अमाउंट लेने के बाद हमें बस करना क्या है, इन दोनों सीलर को आप अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। जितना अच्छी तरह इसको मिक्स करोगे उतना बेस्ट होगा। और एक्चुअली इसको सूखने में आपको कम से कम 24 आवर्स देने पड़ेंगे, जो कि मैं दे ही नहीं सकता फ़िलहाल, तो क्योंकि मैं बाहर आया हूँ शूट करने के लिए। तो कोई बात नहीं, आप इसको घर पे मतलब रात के टाइम अप्लाई करके आप इसको रख सकते हो। एक्चुअली कहा जाता है कि इसको बस 1 घंटा ही लगता है सूखने के लिए फ़िलहाल, तो उतना तो हम कर सकते हैं। एक अच्छी तरह से मैंने इसका एक बॉल बना लिया है। मेरे हिसाब से मेरा जो सेकंड सीलर है वो कम मिक्स हुआ है, तो मैं थोड़ा सा और एक्स्ट्रा उसमें ऐड करना चाहता हूँ। ज़्यादा भी नहीं ऐड करना है मुझे इसमें, इतना परफेक्ट है। इतना छोटा सा वाइट मैंने लिया है। इसको जितना अच्छी तरह से मिक्स करेंगे उतना, इसमें आपके हाथ गंदे हो सकते हैं जैसे मेरे हो रहे, तो कोई बात नहीं,
हाथ गंदे होने अच्छी बात है, क्योंकि दाग अच्छी बात है, एडवर्टाइजमेंट देखा होगा आपने। जोक्स अपार्ट, इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आपको इसको एक छोटा सा बॉल बनाना है। डिपेंड है आपका जो एरिया है या फिर जहाँ पे आप इसको प्लेस करने वाले हो, तो ये हल्का सा चिपचिपा होएगा। उसी टाइम आपका अभी टाइम आता है कि इसको आपको अप्लाई करना है। तो स्टार्ट करते हैं अप्लाइंग प्रोसेस के साथ। ओके, तो पहले हमको बस आराम से इसको पहले यहाँ पे जो है यही वाला मेरा होल है, तो यहाँ पे देखना है और उसको आराम से इसको दबा के इसके अंदर प्लेस करना है। ठीक है, ज़्यादा एक्सेसिव भी मत लगा लेना, क्योंकि वो फिर बाद में अच्छा नहीं लगेगा। एक्चुअली मेरा एक्सेसिव हो चुका है, क्योंकि आधा यहाँ पे ऑलरेडी है, बट यहाँ पे मैं उतना ही चीज़ लगा रहा हूँ। ठीक है, तो ये जो होल है इसके अंदर एक्चुअली मुझे अच्छी तरह से इसको फिल करना होगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि एयर प्रेशर की वजह से फटक से बाहर की तरफ शूट हो जाए। तो जितना हमारे पास है उतना हम इसके ऊपर प्लेस कर दे रहे और फिर इसको प्लेन कर रहे हैं हम लोग इसको। ठीक है, इस एपॉक्सी का कंपनी का नाम अगर मुझे मिल जाएगा या फिर घर पे जाके मुझे अगर पैकेज पता चलेगा और उसका अगर ऑनलाइन कुछ रहेगा तो उसका डिस्क्रिप्शन में मैं नाम डाल दूँगा। ठीक है, तो फ़िलहाल तो मुझे उसका नाम याद नहीं है और इस पैकेज के ऊपर भी कुछ इतना मेंशन नहीं किया हुआ है। एमसील है, लेकिन ये एमसील जो हम लोग का नॉर्मल वाटर प्रूफिंग वाला मिलता है, ये वो वाला एमसील नहीं है। ये हाई एपॉक्सी या फिर इसको हीट रेजिस्टेंट वाला एमसील बोलते हैं, जो कि मुझे पता नहीं है एग्जैक्टली हीट रेजिस्टेंट बोलते हैं या फिर कुछ और इसको बोलते हैं। तो अब देख सकते हो हमारा जो होल था वो अभी फ़िलहाल तो दिख नहीं रहा है, तो भी मैं इसके ऊपर एक्स्ट्रा एक लेप लगा देता हूँ। तो इतना फिनिशिंग तो हो गया। फ़िलहाल अभी इसको सूखने के लिए रोक देते हैं और अपना जो हाथ है उसको मैं क्लीन करता हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हो जो होल पहले था वो अभी होल यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा है। इसको सूखने देंगे और फिर उसके बाद आपको मैं मिलता हूँ एंड पार्ट के लिए। ठीक है, ओके गाइस, तो अपना ये एपॉक्सी जो है वो अभी सूखने के लिए रख दिया है। तब तक हम लोग क्या करेंगे, इस ब्लॉग का हम एंड कर देते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो फिक्स है आप दूसरी तरीके से भी कर सकते हो, जिसमें आप गैस वेल्डिंग कर सकते हो। ये गैस वेल्डिंग वाला जो टेक्निक है आपको उसके लिए वो लोग चार्ज करेंगे 100 to 200 रुपीज़, डिपेंड करता है कि आपका एग्जॉस्ट लीक कितना है। तो ये जो फिक्स था ये नॉर्मली आपको 25, 30 या 35 रुपीज़ में हो जाएगा। डिपेंड करते हो आप कौन सी कंपनी का एपॉक्सी यूज़ करते हो। मैंने जो यूज़ किया था उसके लिए मुझे चार्ज पड़ा था 30 रुपीज़। तो ये था अपना फिक्स इजीली 30 रुपीज़। और जो बॉटल मैंने यूज़ किया था वो नॉर्मली हमारे घर में कोई भी एक ख़राब बॉटल रहेगी, उसमें बस आपको डिश सोप एंड पानी दोनों मिक्स करना है और उसका एक मिक्सचर बना के आप अपना एग्जॉस्ट लीक जो है आप वो फाइंड कर सकते हो। तो होप सो आपको ये जो DIY या फिर बोल सकते हैं कि ये जो ईजी फिक्स वाला वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए गो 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 ऑन एंड डू इट, फील अ लाइफ विद एक्सपीरियंस, नॉट थिंग्स, हैव स्टोरीज टू टेल, नॉट स्टफ टू शो। बाय बाय गाइस। ठीक है।